और जिनको छींके बार बार आती हैं, आप सिर्फ एक नियम रख लो, सुबह उठे 1 गिलास गर्म पानी किया, उसमें 2 काली मिर्च का पाउडर डाला, उसका काढ़ा बनाया और उसको रोजाना खाली पेट 2-3 महीने पी लो। जैसे बहुत लोग ऐसे होते हैं, जब मार्च अप्रैल का मौसम आता है, अक्टूबर नवंबर का आता है ये वाला, तो उसमें छींकें ही नहीं बंद होती, नज़ला रहता है, बार बार नाक बह रहा है, गले में बलगम गिर रही है, तो उन सबको इससे आराम मिलता है।